आज मैं आपको विंटर स्पेशल हल्दी वाले दूध की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि फ़ीवर और कफ़ वगैरह अगर कोल्ड है आपको तो उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको दूध लेना है, उसको बॉईल कर लेना है। फिर हमें यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी डालनी है, बस कलर आ जाए। उसके बाद यहाँ पे मैंने धागे वाली मिश्री डाली है। आप चाहो तो शुगर, खांड या फिर गुड़ भी ऐड कर सकते हो। गुड़ वाली रेसिपी मैं शेयर कर दूँगी आपको। फिर यहाँ पर मैंने ग्रेटेड अदरक डाला है। उसके बाद अच्छे से बॉयल किया, जब हाफ रिड्यूस हो गया तो बस छान कर इसको मैंने सर्व किया। एंड ट्राई ज़रूर करिएगा एंड प्लीज़ लाइक शेयर फॉलो ज़रूर करिएगा। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।